तो कुछ दिनों पहले आप लोगों के कहने पे मैंने अपनी साइकिल में पुलिस सायरन लगवाया था, और जब से मैंने अपनी साइकिल में सायरन लगाया तब से हमारी बैटरी की पावर बहुत जल्दी लो हो रही है। और बस इसी वजह से आप लोगों ने कमेंट किया था कि भाई सायरन का कनेक्शन अलग से करो, और बस आप लोगों के कहने पे आज हम लोग इस सायरन का कनेक्शन अलग से करने वाले हैं। तो फटाफट से इस सायरन के तार को हम लोग आउटलेट के कनेक्शन से अलग कर देते हैं, और इसे कनेक्शन से अलग करने के बाद सीधा इस वायर को बाहर निकाल लेते हैं, जिसमें से एक वायर बैटरी से कनेक्ट होगा और दूसरा वायर सायरन के रिमोट से। और इतना सब कुछ करने के बाद हम लोग इस वायर को अपनी साइकिल के फ्रेम के नीचे वाले हिस्से पे टेप की मदद से एकदम अच्छी तरीके से चिपका देते हैं, और इसे एकदम अच्छी तरीके से चिपका के इसके मेन वायर को सीधा बैटरी के वायर से कनेक्ट कर देते हैं। और इसकी एकदम अच्छी तरीके से फिटिंग करने के बाद अब बारी आती है अपनी साइकिल में ये बैटरी लगाने की। तो लगे हाथ हम लोग अपनी साइकिल में इस बैटरी को भी लगा देते हैं। इस बैटरी को लगाने के बाद हम लोग इस स्विच को ऑन करके सायरन की टेस्टिंग करने लग जाते हैं, और फाइनली अपना सायरन एकदम अच्छे से वर्क कर रहा है। और हाँ, जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना।